अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह कुली सेंटर टाना व्लॉग में आप लोगों का वेलकम हो गया। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि डॉलस रेफ्रिजरेटर और हाई रेफ्रिजरेटर के ऑनलाइन प्राइसेस क्या हैं और सर्दियों में ख़रीदना आपके लिए क्यों फ़ायदेमंद होता है। आज मैं आप लोगों को बताता हूँ। दोस्तों 8 तारीख की प्राइस है डॉलर्स की रेफ्रिजरेटर की, मैं आपको बताता हूँ। मैंने ऑनलाइन लिख के रखी है इसलिए मैं आप लोगों को देख के बता रहा हूँ। अभी 8 तारीख की प्राइस है डॉलर्स की रेफ्रिजरेटर की। जो वीडियो मैं छोटी बनाऊँगा लेकिन आप लोगों ने प्यार दिखाना है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है और वीडियो को मुकम्मल देखना है, और ताकि आप लोगों को पता चल सके कि फ्रिज को सर्दियों में ख़रीदना मुनासिब होता है या फिर गर्मियों में। तो दोस्तों देखें, डॉलर्स की रेफ्रिजरेटर की 8 तारीख की प्राइस है 37,999 रुपये न्यू मॉडल की, और 6 तारीख की प्राइस थी 32,000 रुपये। जो मिनी मॉडल है उसकी 32,000, जो थोड़ी सी अप मॉडल है उसकी 37,000, जबकि 37,000 वाली जो है वो डबल डोर में आती है और जो 32,000 की है वो सिंगल डोर में आती है। उसके अलावा मैं आपको हायर की रेफ्रिजरेटर की प्राइस बता देता हूँ। हायर मॉडल नंबर है F78TBP, डबल डोर फ्रिज है। इसकी प्राइस है 3 लाख रुपए। इसकी 3 लाख रुपए की प्राइस है। ये डबल डोर है, यानी कि अलमारी टाइप फ्रिज है जिसमें पूरे घर का सामान आप जितना मर्जी रख लें फिर भी वो फ्रिज फुल नहीं होगी। उसकी प्राइस है 3 लाख रुपए न्यू मॉडल की। उसके बाद हाई की रेफ्रिजरेटर आ जाती है HRF 336 EPB। उसकी प्राइस है 82,000 रुपये। क्यों 82,000 रुपये है? 82,000 क्यों है? क्योंकि वो न्यू मॉडल है, डबल डोर में है। उसके ऊपर वाले खाने का भी दर्जा हरारत अलहदा होता है, नीचे वाले की भी अलहदा होता है। दोनों में ट्यूब आ रही है, इन्वर्टर फ्रिज है, PCB लगी हुई होती है। उसके अलावा दोस्तों अगली फ्रिज है 9140WB, ये डॉलर्स की है। इसकी प्राइस आ रही है 71,000 रुपये, यानी कि 71,000। ये क्यों आ रही है? क्योंकि ये न्यू मॉडल है, डबल डोर फ्रिज है। और इसमें क्या फ़र्क होता है, ये भी जो है ये भी फ्रिज PCB के साथ आती है। इसमें PCB लगी होती है और इसे इन्वर्टर कहते हैं, ये इन्वर्टर में आती है। उसके अलावा फिर डॉलर्स की फ्रिज जो होगी, डॉलर्स की फ्रिज बड़ी फ्रिज फुल साइज 94,999 रुपये, 94,999 रुपये। अभी इस फ्रिज में क्या है, ये भी डबल डोर है, फुल साइज़ है। अभी आप लोगों को मैं बताता हूँ कि आप लोगों को ये कब ख़रीदनी चाहिए और कब नहीं ख़रीदनी चाहिए। दोस्तों ये गर्मियों में फ्रिज के रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। क्यों, किस वजह से? क्योंकि गर्मियों में फ्रिज ज़्यादा इस्तेमाल होती है, इसलिए फ्रिज के रेट बढ़ जाते हैं। तो आप लोगों को बेहतर यही है कि आप लोगों को फ्रिज को गर्मियों में ख़रीदना चाहिए। और अगर आप लोगों के पास कोई पुरानी फ्रिज मौजूद है जिसमें कोई छोटा मोटा मसला चल रहा है, तो बेहतर यही है कि आप उसे रिपेयर करवा लें, थोड़े बहुत पैसे लगा के उसे रिपेयर करवा लें। अगर नहीं हो सकती, बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, तो फिर आप लोग सर्दियों में फ्रिज को परचेज़ करें जब फुल सर्दी पड़ रही हो, क्योंकि सर्दियों में बहुत ज़्यादा रेट कम हो जाते हैं इनके। अभी ऑनलाइन का रेट चल रहा है अभी देखें आप लोग, फ्रिज परचेज़ करने से पहले ये चेक कर लें कि ऑनलाइन पर प्राइस उसकी चेक करें। अगर तो आप सिटी में ऑनलाइन प्राइस चेक करेंगे 44,000 रुपये आ रही है, तो वो आपको मिलेगी 40 से 38,000 रुपये की। और अगर उसकी 1 लाख आ रही है तो वो आपको 90-92 हज़ार में मिल जाएगी, यानी कि 90,000 या 92,000 में। तो बेहतर यही होता है कि आप सिटी से फ्रिज परचेज़ करें, क्योंकि सिटी से फ्रिज परचेज़ करने का ये फ़ायदा है कि सिटी में रेट्स भी कम होते हैं और फ्रिज भी न्यू मॉडल में मिल जाती है। गाँव में ये फ्रिज काफ़ी अरसे तक पड़ी रहती है शॉपों पे, कोई पता नहीं आपने फ्रिज परचेज़ की है, घर पे गए हैं
जाके 1 माह चलाइए या 2 माह चलाइए तो वो फ्रिज डैमेज हो जाती है। उसके बाद वो ही फ्रिज वो आप लोगों को रिपेयर करके दे देते हैं, वारंटी क्लेम कर देते हैं, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं होता। आप जब भी परचेज़ करें सिटी से फ्रिज परचेज़ करें ताकि आप लोगों को कोई मसला ना आए। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। मुझे दीजिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।